कहां से ले जाओगे किसान के हक का दाना। इस दुनिया को एक दिन तुमको भी है छोड़ जाना। ये सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। सियासत अपनी चालों से कब तक किसानों को छलता रहेगा। मुफ्त की कोई चीज बाजार में नहीं मिलती। किसान के मरने की सुर्खियां अखबार में नहीं मिलती। ये जो खुद को राशन की कतारों में खड़ा पाता हूं मैं, खेतों से बिछड़ने की सजा पाता हूं मैं। एक ईमानदार किसान को डरे सहमे हुए देखा है। मेहनत करने के बावजूद भूख से लड़ते हुए देखा है। लोग कहते हैं बेटी को मार डालोगे तो बहू कहां से पाओगे। जरा सोच